दुनिया में बहुत कम फीलिंग्स होती हैं जो बहुत ब्यूटीफुल होती हैं। उन्हीं में से एक फीलिंग होती है ऑफ लव। एंड उससे भी ज़्यादा ब्यूटीफुल पता है क्या होता है? टू स्टे विद दैट पर्सन दैट यू लव। आज का जो मीशो फाइंड है वो काफ़ी ज़्यादा लवी डवी सा क्यूट सा है फॉर ऑल द लवली कपल्स जो अपनी रिलेशनशिप या अपनी लाइफ एक साथ शुरू करने वाले हैं। ये बहुत सुपर क्यूट सा फ्रिज मैग्नेट है जिसके ऊपर लिखा है दो मस्ताने चले ज़िंदगी बनाने। सो गेट इट फॉर योर लाइफ पार्टनर और योर रिलेशनशिप पार्टनर। कॉमेंट फॉर लिंक, सब्सक्राइब फॉर मोर।